Hello children, welcome to one more segment from chapter 14, factorization from class 8th maths. I am Poonam Bagga, back with you. In chapter 9, we learned how to add, subtract or multiply any two given algebraic expressions. Also in this chapter, we have learned how to factorize any given algebraic expression. Now today, we are going to discuss how to divide any two given algebraic expressions. For this, we will start with the very simplest expressions, which are the monomials. So we start with the division of a monomial by another monomial. We know that a monomial is an algebraic expression with one single term. And here, as we will be dividing two monomials, we will be getting their quotient. We know that if we divide a number, say 56 by 8, we get the answer 7. This answer that we get on dividing two values is known as the quotient. And same is the case with algebraic expressions. As we divide one algebraic expression by the other, the answer that we get is known as the quotient. And here, as we will be dividing two monomials, we will be getting their quotient. And how do we get this quotient? We find it by getting quotient of their numerical coefficients and quotient of like variables. जब हम दो monomials को divide करते हैं तो दो तरह से quotient obtain करके उनको combine करते हैं, और वो दो quotients हम कौन से हैं जो obtain करते हैं? पहला है जो दोनों monomials में numbers होते हैं, numerical coefficients होते हैं, उनको divide करके एक quotient obtain करते हैं, और फिर उन monomials में जो like variables हैं उनको divide करके एक और value obtain करते हैं, और इन दोनों के combination से हमें मिलता है quotient of the two monomials. Now, as we divide like variables, we use laws of exponents. We know that if x raised to power m is divided by x raised to power n, then this is equal to x raised to power m minus n. Yahan par base same hai, x and x, and the exponents are different. And as we divide, the exponents are getting subtracted. So, this is the law of exponents, and this is used to divide like variables. We take one example and then this concept will be very much clear. We take the case where we are dividing two monomials. 6x square by 2x. Let us divide these two monomials. तो यहाँ पर हम जो numerical coefficients हैं उनको divide करेंगे. देखिए वो क्या है, 6 और 2 जो numbers हैं उनको divide करेंगे और like variables को divide करेंगे. Like variables यहाँ पर हैं x, x square upon x. Now 6 by 2 is 3. And what is x square upon x? You can subtract the exponents. It will be x raised to power 2 minus 1. Yahan aap exponent 1 assume kari sakte hain. And then this will be the answer 3x. Yahan 2 minus 1, it will be 1. And no need to write 1. It simply means x. And so we have 3x as the answer. Toh yahan humne numerical coefficients ko bhi divide kar liya, like variables ko bhi divide kar liya, aur final answer aa gaya 3x. You can also do it in this way. You can express each monomial in its irreducible form. Aap 6 ko likh sakte hain 2 into 3, aur fir x square will be x into x, and then you can divide by 2 into x. Then cancel the common factors, 2 or 2 cancel ho gaye, x and x, this will be cancelled, and 3x will be the answer. So in this way also you can get the answer, you can get the answer in this way also. Okay, we take one more example and then it will be very much clear. Yahan par hum kya dekh rahe hain? कि न्यूमेरिकल कोएफिशिएंट्स को डिवाइड करना है और लाइक वेरिएबल्स को डिवाइड करना है, और इनके कॉम्बिनेशन से हमें फाइनल आंसर इस तरह से मिल रहा है. वी टेक वन मोर एग्जांपल, लेट मी इरेज दिस पार्ट. यस, द सेकंड वन वी आर डूइंग नाउ, इट्स 63 ए स्क्वायर बी रेज टू पावर 4 सी रेज टू पावर 6 डिवाइडेड बाय 7 ए स्क्वायर बी स्क्वायर and c cube. We will be dividing these two monomials. अब कैसे divide करेंगे? फिर से numerical coefficients को पहले divide करेंगे. वो क्या है यहाँ पर? 63 upon 7. और फिर हमें divide करना है like variables को. This means a को a से ही divide करना है. a को हम b से divide नहीं कर सकते, क्योंकि a और b तो unlike variables हो गए. Like variable कौन से हुए? जो एक जैसे हुए. So here a square upon a square, then b raised to power 4 upon b square, and then c raised to power 6 upon c cube. तो हमने इस तरह से like variables के एक तरह से pairs बना दिए, groups बना दिए. Now here 63 upon 7, it's 9. a square and a square will be cancelled.
or you can take it as a raised to power 2 minus 2 or a raised to power 0, which will be 1. So we can cancel these ones and then we have b raised to power 4 minus 2 ho jayega. Division ho raha hai, to exponents minus ho jayenge, 4 minus 2 and then c raised to power 6 minus 3. Exponents minus kar diye, you will get the answer 9, then b raised to power 2 and c raised to power 3 or 9b square c cube. This is the answer. In this way, we divide any two given monomials. I hope it is clear. Next, we take the case where we will be dividing a polynomial by a monomial. We take here division of a polynomial by a monomial. Polynomial means there may be two terms, three terms, or even more terms may be possible. We may carry out the division either by dividing each term of the polynomial by the monomial. दो तरह से हम ये डिवीजन कैरी आउट कर सकते हैं और वो दो तरह के कौन से हैं यहाँ पर. पहला है डिवाइडिंग ईच टर्म ऑफ द पॉलिनोमियल बाय द मोनोमियल और सेकेंड मेथड जिससे हम कर सकते हैं बाय द कॉमन फैक्टर मेथड. दो तरह से हम एक पॉलिनोमियल को एक मोनोमियल से डिवाइड कर सकते हैं. वी हैव दिस एग्जाम्पल. दिस इज वन पॉलिनोमियल और वी कैन से हियर ट्राइनोमियल एंड इट इज़ बींग डिवाइडेड बाय अ मोनोमियल 2y. तो अब हम दो तरह से ये डिवीजन कैरी आउट कर सकते हैं और वो क्या हैं दोनों तरीके, एक बार फिर से रिवाइज करिए. डिवाइडिंग ईच टर्म ऑफ द पॉलिनोमियल बाय द मोनोमियल. तो जो पॉलिनोमियल है उसकी हर एक टर्म को हम डिवाइड करेंगे इस मोनोमियल से. फर्स्ट वी डू दिस डिवीजन बाय दिस फर्स्ट मेथड. वी टेक हियर द पॉलिनोमियल इज 4y क्यूब प्लस 5y स्क्वायर प्लस 6y. नाउ वी हैव टू डिवाइड इट बाय 2y. तो हम ईच टर्म को 2y से डिवाइड करेंगे. 4y क्यूब अपॉन 2y प्लस 5y स्क्वायर अपॉन 2y प्लस 6y अपॉन 2y. हमने ईच टर्म को इस मोनोमियल से डिवाइड कर दिया है और ऐसे में हमें आंसर क्या मिलेगा, चलिए वो भी देखते हैं. दिस विल बी इक्वल टू, नाउ 4/2 इज 2 एंड y क्यूब अपॉन y. यू कैन सी दिस y क्यूब एज y इंटू y इंटू y. And here we have y in the denominator. Cancel this y, you will get y square. Either you can elaborate and write in irreducible form or you can subtract the exponents. It's up to you. So 4/2 will be 2 and y raised to power 3 minus 1, it will be 2. ठीक है, यहाँ पर पावर 3 है, यहाँ 1 है, 3 माइनस 1 इट विल बी 2 और यू कैन मल्टीप्लाई इट रिपीटेडली y इन टू y इन टू y एंड देन कैंसिल 1y फ्रॉम द डिनोमिनेटर एंड देन अगेन यू विल गेट 2y स्क्वायर. इट्स अप टू यू हाउ टू राइट दिस स्टेप. देन प्लस वी हैव 5/2. 5 एंड 2 दे बोथ आर को प्राइम नंबर्स एंड सो दीज विल बी नॉट डिविजिबल. इट विल बी 5/2 एंड देन y स्क्वायर अपॉन y विल बी y इटसेल्फ. y is 2 times, you can see here this one, y square can be taken as y into y and then we are dividing by y, so upon y, cancel this y, it will be y left. And now we take the third term, plus 6/2 is 3 and y will be cancelled and so only 3 will be left. And this is the answer when we divided this trinomial by मोनोमियल. तो एक तरीका तो ये हो गया जहाँ हमने हर एक टर्म को मोनोमियल से डिवाइड किया. वी हैव वन मोर वे एंड व्हाट इज़ दैट, बाय द कॉमन फैक्टर मेथड. इसका मतलब जो हमारे पास पॉलिनोमियल है उसमें हम कॉमन फैक्टर को बाहर ले लेंगे और फिर हम डिवीजन करेंगे. वी टेक द सेकेंड मेथड ऑल्सो हियर. 4y क्यूब प्लस 5y स्क्वायर प्लस 6y अपॉन 2y. अब हम कॉमन फैक्टर मेथड से कैसे करेंगे, जो आपका ऊपर पॉलिनोमियल है उसमें से कॉमन फैक्टर को बाहर ले लीजिए और वो फैक्टर कौन सा है, देखिए आप y इज कॉमन टू ऑल दीज टर्म्स, तो y को बाहर ले लीजिए. एंड सिंस वी हैव 2y इन द डिनोमिनेटर, वी कैन टेक 2 ऑल्सो एज द कॉमन फैक्टर आउट. हाउएवर दिस 5 इज नॉट डिविजिबल बाय 2, स्टिल वी कैन टेक 2 आउट एज द कॉमन फैक्टर. 2 को बाहर लेकर देखते हैं क्या मिलता है. व्हेन वी टेक 2 आउटसाइड, 4, 2 2s आर 4, सो 2 विल कम इनसाइड. y क्यूब है 3 टाइम्स y है, y क्यूब कैन बी रिटन एज y इंटू y स्क्वायर. तो y तो बाहर आ गया एंड y स्क्वायर विल कम इनसाइड, सो 2y स्क्वायर विल बी देयर. आप अज्यूम कर सकते हैं ना यहाँ पर y क्यूब को y इंटू y स्क्वायर, तो y बाहर आ गया और y स्क्वायर विल बी इनसाइड. आई होप इट्स क्लियर. नेक्स्ट व्हाट, हियर वी हैव प्लस. नाउ सिंस वी आर मल्टीप्लाइंग बाय 2 दिस नंबर 5, हम इसको 2 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो 2 से डिवाइड भी करेंगे. 5/2
and then y square, one y will be outside, one y will be inside. And if you multiply 2 by 5 by 2, you will see this will be cancelled and 5 will be left. तो जो वैल्यू है वो डिस्टर्ब नहीं हो रही है, क्योंकि हम यहाँ पर 2 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं 5 को, तो साथ ही साथ हम डिवाइड भी करेंगे और फिर यहाँ पर आएगा आपका y, y स्क्वायर में से एक y बाहर एक y अंदर. ओके, इट्स क्लियर. नेक्स्ट वी हैव प्लस हियर. नाउ 2 3 इज 6, सो 3 विल बी हियर एंड y इज आउटसाइड, सो नो नीड टू राइट इट इनसाइड. इन दिस वे वी हैव टेकन द कॉमन फैक्टर 2y आउटसाइड. नाउ वी कैन कैंसिल दिस कॉमन फैक्टर इन द न्यूमरेटर एंड द डिनोमिनेटर एंड वी हैव द आंसर 2y स्क्वायर प्लस 5 बाय 2y प्लस 3. इन दिस वे वी हैव गॉट द क्वेश्चन एंड व्हाट वी सी द टू आंसर्स आर द सेम. तो जब भी हम एक पॉलिनोमियल को मोनोमियल से डिवाइड करेंगे तो कौन से दो मेथड्स हैं जो हम फॉलो कर सकते हैं? एक तरीका तो ये हुआ कि पॉलिनोमियल की हर एक टर्म को आप मोनोमियल से डिवाइड कीजिए इस तरह से और तब आपको आंसर मिलेगा, या फिर आप जो पॉलिनोमियल है उसमें से कॉमन फैक्टर बाहर ले लीजिए और फिर कॉमन फैक्टर को यहाँ जो जिससे हम डिवाइड कर रहे हैं उसमें कैंसिल कर लीजिए और फिर आपको आंसर मिल जाएगा. ठीक है, ये दोनों मेथड्स क्लियर हैं. आपको दोनों नहीं करने हैं कॉपी में, जो भी आपको इजी लगे, सूटेबल लगे, आप उस मेथड को फॉलो कर सकते हैं. नेक्स्ट वी टेक द केस व्हेन वी विल बी डिवाइडिंग अ पॉलिनोमियल बाय अनदर पॉलिनोमियल. वी टेक हियर डिवीजन ऑफ अ पॉलिनोमियल बाय अ पॉलिनोमियल. इन दिस केस वी कैन नॉट प्रोसीड बाय डिवाइडिंग ईच टर्म इन द डिविडेंड पॉलिनोमियल बाय द डिवाइजर पॉलिनोमियल. डिविडेंड और डिवाइजर, ये आप समझते होंगे, जिसको हम डिवाइड कर रहे हैं, इस एक्सप्रेशन को डिवाइड कर रहे हैं, ये कहलाता है डिविडेंड, और जो डिवाइड कर रहा है ये कहलाता है डिवाइजर. दिस इज क्लियर आई होप. सेम इज द केस विद नंबर्स, वही हमने यहाँ टर्म्स यूज की हैं, जिसको डिवाइड कर रहे हैं वो डिविडेंड और जिससे डिवाइड कर रहे हैं, जो डिविजन का काम कर रहा है वो है डिवाइजर. तो यहाँ पर जब हम एक पॉलिनोमियल को दूसरे पॉलिनोमियल से डिवाइड करेंगे देन वी कैन नॉट प्रोसीड बाय डिवाइडिंग ईच टर्म इन द डिविडेंड पॉलिनोमियल बाय द डिवाइजर पॉलिनोमियल. हर एक टर्म को हम सेपरेटली डिवाइड नहीं कर सकते हैं. इंस्टेड वी फैक्टराइज बोथ द पॉलिनोमियल्स एंड कैंसिल देयर कॉमन फैक्टर्स. अब हम क्या करते हैं, जो न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों में जो पॉलिनोमियल्स हैं उनको फैक्टराइज करते हैं, उनके फैक्टर्स की फॉर्म में लिखते हैं और फिर हम डिविजन कैरी आउट करते हैं. We understand this by this example. We have 7x square plus 14x. We have to divide it by x plus 2. अब आप देखिए, ये भी एक polynomial हो गया और ये भी एक polynomial है. We have actually two binomials and now we cannot divide each term of the dividend by each term of the divisor. ऐसा हम नहीं कर सकते कि इनकी terms को अब अलग अलग कर दें. तो ऐसे में हम जो ऊपर आप देख रहे हैं न्यूमरेटर जो डिविडेंड है उसको फैक्टराइज करेंगे. कॉमन फैक्टर बाहर ले लीजिए. क्या है कॉमन फैक्टर, आप देखिए 7 और 14 दोनों 7 की टेबल में आते हैं, तो 7 हो गया कॉमन फैक्टर. साथ ही साथ x भी दोनों टर्म्स में दिख रहा है, तो x को भी कॉमन ले लीजिए. और अब अंदर क्या बचेगा, 7 इज आउटसाइड, x स्क्वायर में से एक x बाहर एक x अंदर, देन प्लस 7 2 इज़ अ 14, तो 2 आएगा और x तो बाहर है ही, सो वी हैव x प्लस 2 हियर. And then in the denominator we have x plus 2. इसी से हमें divide करना है. Now what we see, we have written the numerator or the dividend in its factor form. ये factors हो रहे हैं जो multiply हो रहे हैं और ऐसे में अब हम देख रहे हैं ये factor common है, x plus 2, x plus 2. We can easily cancel them in the numerator and denominator and then we get the answer as 7x. So this is the quotient or the answer of division of these two polynomials. ठीक है, बात समझ में आ रही है. एक बार फिर से हम रिवाइज करते हैं अभी तक हमने जो पढ़ा है. मोनोमियल्स के केस में जब हम दो मोनोमियल्स को डिवाइड करते हैं तब हम जो न्यूमेरिकल कोएफिशिएंट्स हैं उनको डिवाइड करते हैं, देखिए इस तरह से, और फिर लाइक वेरिएबल्स को डिवाइड करते हैं यूजिंग लॉज ऑफ एक्सपोनेंट्स. जब हम एक पॉलिनोमियल को डिवाइड करते हैं मोनोमियल से तब हम दो तरह से ये डिवीजन कैरी आउट कर सकते हैं. एक तरीका तो है कि हर एक टर्म को सेपरेटली डिवाइड कीजिए मोनोमियल से, या फिर आप कॉमन फैक्टर बाहर ले लीजिए पॉलिनोमियल का और फिर उसको डिवाइड कीजिए मोनोमियल से. ये दो तरीके हैं. और फिर थर्ड केस है जब हम एक पॉलिनोमियल को पॉलिनोमियल से ही डिवाइड कर रहे हैं तब हम जो डिविडेंड है उसको फैक्टराइज करेंगे, उसको फैक्टर फॉर्म में लिखेंगे. और ऐसे ही अगर आपका डिवाइजर भी फैक्टर फॉर्म में नहीं है तो पहले उसे भी हम फैक्टराइज करेंगे और फैक्टर फॉर्म में लिखेंगे और फिर जो लाइक फैक्टर्स हैं उनको कैंसिल आउट कर देंगे और ऐसे में हमें आंसर
मिल जाएगा. ठीक है, बात समझ में आ रही है. नाउ वी टेक सम एग्जाम्पल्स फ्रॉम योर बुक बेस्ड ऑन दीज डिविजन्स. Example 13, do the following divisions. Here we have to divide minus 20x raised to power 4 by 10x square. We can take the numerical coefficients minus 20 upon 10 and take the like variables x raised to power 4 upon x square. Now minus 20 upon 10, this will be minus 2, cancel 0 by 0 and you will get minus 2 here, and then we can subtract the exponents 4 minus 2. दिस विल बी माइनस टू एक्स स्क्वेयर. ये आंसर हो गया. या फिर आप यहाँ पर दोनों ही एक्सप्रेशंस को इररिड्यूसिबल फॉर्म में एक्सप्रेस करके भी सॉल्व कर सकते हैं. यू कैन टेक माइनस 20 एक्स रेज टू पावर 4 अपॉन 10 एक्स स्क्वेयर. दिस वन कैन बी रिटन एज माइनस. नाउ 20 इज 4 फाइव ज़ा एंड सो 4 कैन बी रिटन एज 2 इंटू 2 एंड देन इंटू 5 एंड एक्स विल बी 4 टाइम्स मल्टीप्लाइड बाई इट सेल्फ इन दिस वे. And then we have 10, 2 5s are 10 and then x into x. Irreducible form mein convert karke bhi aap solve kar sakte hain. We see here 1x will be cancelled, this one will be cancelled, 5 will be cancelled, 2 will be cancelled. And what is left now? Minus 2 from here and x into x, it will be x square. So in this way also you can do. Toh jo bhi aapko easy lage, comfortable ho, aap jiske bhi saath, wo method follow kijiye and you should get the right answer. We take one more here. We have to divide this monomial by this monomial. 7x square y square z square upon 14xyz. अब यहाँ पर हम numerical coefficients लेंगे 7 upon 14. इसके बाद like variables को divide करेंगे. x को x वाली term से, y को y वाली term से, z को z वाली term से. And in this way we have x square. So x into x upon x. y square will be y into y upon y. And z square will be z into z upon z. ठीक है, x square को expand कर दिया, y square को open up कर दिया, z square को भी हमने z into z लिख दिया है. Now x will be cancelled, this y will be cancelled, z will be cancelled, and here we can divide 7 ones are 7, 2s are 14. So 1 by 2, and then we have x, y, z. This is the answer. Okay, clear? It's easy, very easy. Next we have example 14. Divide this expression by 8xyz using both the methods. We have to divide this expression by 8xyz using both the methods. अब कौन से दो methods हैं? पहला method जब हम common factor को बाहर ले सकते हैं और तब divide कर सकते हैं. Common factor इसमें से बाहर लेना होगा. और second method है जब हम each term को divide करें monomial से. We will be taking both the methods. First we take the case by taking out the common factor. इस method से करते हैं हम पहले. Okay, common factor यहाँ हम divide कर रहे हैं 24 into x square y z plus x y square z plus x y z square and we are dividing by 8 x y z. Now how to divide? What we see here? 24 is already outside. And what is common in all these three terms? आप देखेंगे x भी तीनों में है, y भी तीनों में है और z भी तीनों में है. लेकिन यहाँ पर इनके exponents अलग अलग हैं, powers अलग अलग हैं. तो ऐसे में जो least power वाली expression है उसे हम बाहर लेंगे common factor. अब आप देखिए x की lowest power यहाँ 1 दिख रही है. So we will take this expression x raised to power 1 as the common factor out. Similarly, we will take y and similarly, we will take z. तीनों ही के लिए हम देख रहे हैं कि जो lowest power है वो है 1 और ऐसे में x raised to power 1, y raised to power 1, z raised to power 1 हम इनको common लेंगे और in simple words, we can take x, y, z out as the common factor. Now, what will be inside? x square है तो एक x बाहर, एक x अंदर, y, z हम पहले ही बाहर ले चुके हैं. Then plus we have x is already outside, z is also outside. And then y square, one y outside and one inside. और ऐसे ही x y तो बाहर है ही, z square में से एक z बाहर, एक z अंदर. And then we have 8 x y z. Now we see that we can easily cancel this x y z in numerator and denominator. Also we see 8 ones are and 8 threes are 24. This we know. And now we can get the answer. Here we have 3.
the answer will be 3 into x plus y plus z. This is the answer. ठीक है, तो ये हमने कैसे किया, कौन से मेथड से? हमने कॉमन फैक्टर को बाहर ले लिया और ऐसे में डिवीजन कैरी आउट किया और ये आंसर आ गया. अब हम एक और मेथड से इस क्वेश्चन को करते हैं जहाँ पर हम हर एक इंडिविजुअल टर्म को मोनोमियल से डिवाइड करेंगे. वी टेक दिस पेज हियर बाय डिवाइडिंग ईच टर्म ऑफ द पॉलिनोमियल बाय द मोनोमियल. वी राइट हियर द एक्सप्रेशन, इट इज 24 इंटू एक्स स्क्वेयर वाई जेड प्लस एक्स वाई स्क्वेयर जेड प्लस एक्स वाई जेड स्क्वेयर. ये एक्सप्रेशन है और इसको हम डिवाइड कर रहे हैं 8xyz से. तो अब आप देखिए, जब हम ये 24 को हर एक टर्म से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, 24x2yz प्लस 24xy2z प्लस 24xyz स्क्वेयर. हम क्या कर रहे हैं, हर एक टर्म को हमें मोनोमियल से डिवाइड करना है, तो यहाँ पर हर एक टर्म डिफाइन करनी होगी वेरी वेल. उसके लिए ये 24 को हमने तीनों से ही मल्टीप्लाई कर दिया और ये मिल गया. डिवीजन में हमारे पास है 8xyz. गेटिंग इट, इससे हर एक टर्म अपने आप में वेल डिफाइंड हो गई. अब हम यहाँ पर डिवाइड करेंगे हर एक टर्म को मोनोमियल से. 24x2yz इट विल बी डिवाइडेड बाई 8xyz. देन प्लस वी टेक हियर 24xy2z डिवाइडेड बाई 8xyz and then we have 24xyz square divided by 8xyz. तो इस तरह से हमने हर एक टर्म को मोनोमियल से सेपरेटली डिवाइड कर दिया है. नाउ व्हाट विल बी द आंसर, 24 बाय 8 इट विल बी 3, 8 3 24, ये हम डिवीजन जानते ही हैं. नाउ वाई जेड विल बी कैंसल्ड एंड एक्स स्क्वायर अपॉन एक्स विल बी एक्स. देन 24 बाय 8 इट विल बी 3. आप देखेंगे x और x कैंसिल हो जाएंगे, z एंड z विल बी कैंसिल्ड, y स्क्वायर अपॉन y विल बी y इटसेल्फ एंड हियर 8 3 24, सो 3 विल बी हियर, एक्स वाई कैंसिल हो जाएगा एक्स वाई से एंड z स्क्वायर अपॉन z विल बी z इटसेल्फ एंड सो वी हैव 3x प्लस 3y प्लस 3z. नाउ वी कैन टेक आउट द कॉमन फैक्टर 3 एंड 3 इंटू एक्स प्लस वाई प्लस जेड. 3 को हमने बाहर ले लिया है और अब ऐसे में यहाँ से x, यहाँ से y, यहाँ से z मिलेगा एंड दिस इज द आंसर. And this is the same one as we got by this method. तो हमने दोनों method से ये solve कर दिया है. पहला method है by taking out the common factor and this is the second method by dividing each term of the polynomial by the monomial. We have divided each term separately by the monomial and again we have got the same answer. Both methods are clear. Next we take here example 15. Divide this complete expression by this one. अब आप देखिए, ये तो है आपका डिविडेंड जिसको हमें डिवाइड करना है और जिससे डिवाइड कर रहे हैं ये है आपका डिवाइज़र. अब आप देखेंगे डिवाइज़र तो ऑलरेडी ही फैक्टर फॉर्म में है, 11 इंटू एक्स इंटू एक्स माइनस 8, तो ये ऑलरेडी ही फैक्टर फॉर्म है. लेकिन ये जो है फैक्टर फॉर्म में नहीं है, तो पहले हमें इस डिविडेंड को फैक्टर फॉर्म में कन्वर्ट करना होगा. दैट मीन्स वी विल हैव टू फैक्टराइज इट. Now the dividend is 44 into x raised to power 4 minus 5x cube minus 24x square. इसको हम पहले फैक्टराइज करेंगे और सिंपलेस्ट फॉर्म में लाएंगे. वो कैसे, देखिए आप, क्या कोई फैक्टर है जो कॉमन है तीनों टर्म्स में? तो आप देखेंगे येस, विच वन इज दैट, यू विल सी देर आर द पावर्स 4, 3 एंड 2 और इनमें से जो लोएस्ट पावर वाला एक्सप्रेशन है, वेरिएबल x की टर्म्स में हम बात कर रहे हैं, तो x की लोवेस्ट पावर वाला एक्सप्रेशन है एक्स स्क्वायर और यही यहाँ पर कॉमन होगा. जब इस तरह से अलग अलग पावर्स हों सभी टर्म्स में सेम वेरिएबल की, तो जो लोवेस्ट पावर वाला एक्सप्रेशन होता है वो कॉमन होता है और उसे हम बाहर ले सकते हैं. सो हियर वी कैन राइट इट एज 44, टेक आउट दिस एक्स स्क्वायर एंड वॉट विल बी लेफ्ट इन साइड. नाउ एक्स रेज टू पावर 4, हाउ टू एक्सप्रेस इट, एक्स रेज टू पावर 4 को आप समझ सकते हैं एज एक्स स्क्वायर इंटू एक्स स्क्वायर. ठीक है, तभी तो 2 प्लस 2 पावर 4 हो जाएगी यूजिंग लॉ ऑफ एक्सपोनेंट्स. एंड सो हियर व्हाट वी सी, 1x स्क्वायर हैज बीन रिटन आउटसाइड एंड द अदर वन विल गो इनसाइड, एक्स स्क्वायर माइनस, नाउ वी हैव 5. एक्स क्यूब को आप स्प्लिट कर सकते हैं एज एक्स इंटू एक्स स्क्वायर. अब ये एक्स स्क्वायर तो बाहर चला गया और एक्स आपका अंदर आ जाएगा 5 के साथ. देन माइनस 24, एक्स स्क्वायर तो बाहर है ही, सो ओनली 24 विल बी इनसाइड. इज़ इट क्लियर, ये स्टेप क्लियर होना बहुत ज़रूरी है.
ओनली देन यू कैन प्रोसीड फर्दर. हमने यहाँ पर x की स्मॉलेस्ट पावर वाला एक्सप्रेशन है जो x स्क्वायर, उसको कॉमन ले लिया और ऐसे में x रेज टू पावर 4 ये स्प्लिट हो गया, x स्क्वायर बाहर x स्क्वायर अंदर, x क्यूब विल बी स्प्लिटेड, x स्क्वायर बाहर x अंदर. आप देखिए अगर आप मल्टीप्लाई करेंगे तो पावर्स एड अप हो जाएंगी तो आपको सेम पावर मिलेगी, 2 + 2 = 4, 2 + 1 इट विल बी 3. ओके एंड सो दिस इज द एक्सप्रेशन. नाउ दिस एक्सप्रेशन इनसाइड द ब्रैकेट दिस कैन स्टिल बी फैक्टराइज. कैसे फैक्टराइज करें? आप देखिए ये थ्री टर्म्स हैं. पहला टर्म है परफेक्ट स्क्वायर और 24 एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर नहीं है, तो यहाँ पर हम आइडेंटिटी यूज करते हुए तो फैक्टराइज नहीं कर सकते. बट वॉट कैन वी डू? टेक दिस नंबर 24. 24 के ऐसे फैक्टर्स ढूंढेंगे जिनको माइनस करने पे ये मिडिल नंबर 5 मिल जाए, क्योंकि यहाँ है -24. तो हमें 24 के ऐसे फैक्टर्स सर्च करने होंगे जिनको माइनस करने पे हमें ये मिडिल नंबर 5 मिले, क्योंकि यहाँ है माइनस. रिमेंबर दिस. तो अब 24 के फैक्टर्स क्या क्या हो सकते हैं? 6 × 4 = 24 होता है, वी नो 8 × 3 = 24, 12 × 2 = 24. इनमें से कौन सा पेयर हमारे काम का है? वी कैन सी दैट 8 - 3 इट इज इक्वल टू 5. तो ये पेयर हमारे काम का है, 8 and 3 हियर. एंड सो नाउ वी कैन राइट दिस एक्सप्रेशन एज 44x² आउटसाइड एंड इनसाइड वी कैन राइट x² माइनस 5 की जगह अब हम लिखने वाले हैं 8 - 3 x माइनस 24. बाकी सब टर्म्स हमने एज इट इज लिखी है, बस इस 5 को स्प्लिट कर दिया है. We have splitted the middle term 8 - 3 in place of 5. Now this will be 44x². Here we have x² minus 8x. ये देख रहे हैं आप, यहाँ से 8, यहाँ से x, and then minus minus it will be plus 3x - 24. यहाँ से minus, यहाँ से minus, तो minus minus plus 3x and then minus 24. This is the splitting of the middle term. Now what we see, there are 4 terms. We will group the first 2 terms and factorize these first 2 terms. We will group the last 2 terms and factorize these last 2 terms. In the first 2 terms, x is common, take it outside. X square mein se ek x bahar ek andar, then minus we have 8. X to bahar hai, then plus. Now 3 is common in both these terms, take it out. 3 bahar x andar, minus. 3 8s are 24, so 8 will be here, and in this way now we get the same factor x minus 8. We can easily take it out as the common factor. This will be 44x² into x minus 8 and then x plus 3. Yahan se x minus 8 bahar liya to x aayega andar, yahan se x minus 8 bahar aur plus 3 andar. In this way we have factorized the dividend. This is equal to 44x² x minus 8 x plus 3. Now we can carry out the division. हमें divide किससे करना है? 11x into x minus 8 से, और ये हो गया factor form of the dividend. Now we take the division on the next page. We write here. Now 44 into the expression, it is x raised to power 4 minus 5x³ minus 24x². This is the expression. This is being divided by 11 into x minus 8. ये आपका division करना था. और अब ऊपर वाले expression को हम factor form में लिख लेते हैं. यहाँ से 44x² into x minus 8 into x plus 3. देखिए यही है, x minus 8 x plus 3. Upon here we have 11x into x minus 8. Okay, it's clear. Now we have to divide. Now since both the polynomials are in their factor form, easily we can divide. Cancel out the same factors. What we see, x minus 8, it is both in numerator and denominator. Cancel it out. Similarly, we can cancel 44 by 11. Here we write in this form, 44. 4 into 11 we can write, x square can be written as x into x, and then we have x plus 3, and here we have 11 into x. Cancel this x by x, 11 by 11, you will get 4x into x plus 3, and this is the answer.
दिस वे वी हैव डिवाइडेड टू पॉलिनोमियल्स. आई होप द क्वेश्चन इज क्लियर. तो पहले हमने क्या किया, जो ये डिविडेंड है इसको सिंप्लीफाइड फॉर्म में लिखा, इसको फैक्टराइज किया, इसके लिए कॉमन फैक्टर बाहर लिया, और फिर ये जो एक्सप्रेशन आया ये हमने देखा आइडेंटिटी से तो फैक्टराइज नहीं कर सकते. वी लुकड आउट फॉर द फैक्टर्स ऑफ 24 इन सच अ वे दैट देयर डिफरेंस कम्स आउट टू बी द मिडिल नंबर 5. तो 8 माइनस 3 5 है एंड 8 3 जा इज 24 ऑल्सो. सो इन दिस वे वी स्प्लिटेड द मिडिल टर्म एंड देन वी गॉट दीज फैक्टर्स. देन वी रोट दीज फैक्टर्स एंड देन वी कैंसल्ड आउट द कॉमन फैक्टर इन न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर एंड फाइनली वी गॉट दिस आंसर. ओके, वी हैव वन मोर एग्जाम्पल हियर, एग्जाम्पल 16. डिवाइड दिस एक्सप्रेशन बाय दिस वन. अगेन फर्स्ट वी विल सिंप्लीफाई द डिविडेंड, वी विल फैक्टराइज इट. It is z into 5z square minus 8t. आप देखेंगे यहाँ पर कॉमन क्या है, 5 is common in both these terms. आप देखिए z will be as it is 5z square and 8t can be written as 5 into 16. 16 5z is 8t. So 5 is common, we can take this common factor out, 5z. Now 5 is outside and here we see z square will be inside. ये z पहले से ही बाहर है. Minus 5 is outside, 16 will be inside. Now this is 5z. Here we have z square minus what is 16? It is 4 square. We can write here 4 square. And now which form is this? This is the difference of two squares. And so here the third identity will be applied. We take here a square minus b square. It is given by a minus b into a plus b. यही फॉर्म यहाँ पर हम देख पा रहे हैं और इसी को यहाँ पर अप्लाई करेंगे. वी राइट हियर 5z इंटू जेड माइनस 4 इंटू जेड प्लस 4. गिव द रीजन, सिंस ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर इज इक्वल टू ए माइनस बी ए प्लस बी. दिस इज द सिंबल फॉर सिंस. आई होप यू नो दिस वेरी वेल. एंड नाउ हियर वी हैव फैक्टराइज्ड द डिविडेंड. नाउ वी विल डिवाइड दीज टू एक्सप्रेशंस. अभी हमने डिविजन नहीं किया है, सिर्फ जो डिविडेंड है उसको फैक्टराइज किया है. एंड नाउ वी विल डिवाइड z इंटू 5z स्क्वायर माइनस 8t अपॉन वी हैव 5z इंटू z प्लस 4. नाउ वी राइट द फैक्टराइज्ड फॉर्म ऑफ दिस एक्सप्रेशन 5z z माइनस 4 z प्लस 4 अपॉन हियर वी हैव 5z z प्लस 4. Now we can cancel the same factor in the numerator and the denominator. हम यहाँ पर cancel कर सकते हैं किस किस को, देखिए z plus 4 और z plus 4 cancel हो जाएंगे, यहाँ से 5 और 5 cancel, z और z cancel, और क्या बच गया आंसर, it is equal to z minus 4. Only this factor is left and this is the answer. How we did this? First simplify the dividend. And also simplify the divisor if it is not in the factor form. अभी ये आप देख रहे हैं पहले से ही divisor factor form में है, तो इसको अब आगे हमें factorize नहीं करना है. क्योंकि ये factor form में नहीं है dividend, तो पहले हम इसे factor form में convert करेंगे. यहाँ हमने 5 common factor बाहर ले लिया और फिर देखा ये difference है two squares का. Apply the identity, you will get this factor form of the dividend. और जब हमने इसे factorize कर लिया है, अब हम easily division कर सकते हैं. And here we have done the division. Cancel out the same factors in the numerator and denominator and then we will be getting the answer. In this way, we divide any two given algebraic expressions. I hope the concept is clear related to monomials, then polynomials. Everything is clear. The examples are also clear. And now you can try the questions from exercise 14.3. Soon we will meet in our next class. Bye for now.